अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करना है कि तुम सारे वालो सो मैं लुकमान अली सन अपने यूट्यूब चैनल पोठा शेर टीवी। हाँ जी भैनों भरावो चाचो बजुर्गो जी अज की वीडियो है ये तो अंदाज़ा लाई होती है कि अज की वीडियो किस हवाले होने वाली है और तुम की क्या कुछ दसने वाले हैं। थम मेरे तो अगर नहीं अंदाज़ा लगा फिर बैक पीछे तक की हूँ तुम की अंदाज़ा लगी गया उसी है कि अज की वीडियो क्या कुछ होने वाला है। उस तो पहले जेडे भैन भरा चाचा बुजुर्ग सारे चैनल पर नवे वो चैनल की लाजमी सब्सक्राइब करी करो और नाल ही घंटी ने प्रेस करी तो एल क्लिक करो ताकि असनी जैसी कोई नवी खूबसूरत वीडियो है और तुम सब पहले लगे। हाँ जी भैनों भरावो चाचो बुजुर्गो तुसा ये पिछला क्लिप तो क्या सी शार्ट ली इसी भी तुसा तो क्या सी है कि बारिश होनी भी है। इला वीडियो स्टार्ट की है उस टाइम में भी जी है बारिश लगी हुई है। हूँ फिर बारिश तो देखती सी है पर फिर हल्की फुल्की बारिश लगी पी है हूँ और जी एकदम ही मौसम चेंज हो गया क्योंकि ठंडक जी हुई गई है बारिश तो बाद ये जो पिछले ध्याड़े गुजरे इन्होंने ध्याड़े भी तो जी गर्मी जी हुई सी है पता ये लगना सी है कि गर्मी आ चुकी है पर जिस तरह अल्लाह ताला की साथ आज फिर बारिश हुई उन बारिश जिस तरह कि इंटरनेट पर दसने पे कि बारिश है गया तो अच्छा रही है और वल्ला ही अल्लाह पाक कर बेहतर करने वाले अल्लाह पाक कर असा सब पैरों भराओ वास्ते चाचा बुजुर्गों वास्ते बेहतर करने वाले। और जी जैसा कि तुमने दसिया कि अजय भी हल्की फुल्की बारिश दोबारा शुरू की हुई है और इस नाल ही कश्मीर ने जो पूरे पहाड़ी इलाके जिन्होंने खास करी रावलाकोट तुझे बताया अपने इलाके में जी इस तरह रावलाकोट उस बाद बाग जफराबाद और आखिर पर दिया वादी नीलम इन इलाकों में बर्फबारी भी शुरू है। हाँ जी हूँ आई सैर भी तकीक जिस तरह कि तकरीबन डेली न्यू वीडियो तुम की व्यू में लाजमी चेक कराना होना है और अज फिर चेक कराना पे अज बारिश भी चेक कराना पे बारिश इतनी गल है कि तुम की कैमरे में नज़र आई दी है बारिश हल्की फुल्की लगी हुई और नाल ही जी बारिश नाल ही बारिश ने एक और दसी लो कि कनकों वास्ते जी बहुत ही बेहतरीन है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक का बड़ा बड़ा शुक्र कणकों वास्ते बहुत ही बेहतरीन बारिश हुई है माशाल्लाह जी। और नाल ही शोरू भी दसिया हूँ थोड़ी देर पहले भी दसिया सचे तो हूँ फिर दसने पे कि ठंडक भी नाल हुई है और कणकों वास्ते भी बारिश ज़रूरी चाहिए सी है। और नाल ही जी तकीक आसमान पर चार अजय जी चांस है कि बारिश दोबारा उसी राती हाँ जी दोस्तों भैनों भराओ चाचो बुजुर्गो आई गए बाहर माशाल्लाह जी बारिश जी भी लगी हुई है। बारिश तकरीबन जी सुबह नहीं लगी हुई है बाकी जी माहौल है बारिश भी और इस नाल जी है पहाड़ सामने पहाड़ा का खूबसूरत व्यू तो की खूबसूरत व्यू जी थोड़ा ही नजर आई दिया क्योंकि बारिश लगी हुई है और बारिश तो बाद तो समझ गया पिछली वीडियो भी तकिया से उन्होंने भी जीता तो मैं आना है कि इंतहाई खूबसूरत व्यू ना माशाल्लाह जी जब बारिश हुई है बारिश तो बाद मुड़ी लेकर आसान जो पहाड़ सामने तक आई जाओ जाप करता है बहुत ही खूबसूरत और क्लासिकल व्यू रहा माशाल्लाह जी ज़बरदस्त व्यू। और तुसा की ये चेक रहा व्यू और इस नाल ही और तुसा की जितने भैन भरा चाचा बुजुर्ग सारी वीडियो देखने पे उन्होंने सब वास्ते चैलेंज ये है कि एक चीज़ है ना पाओ और नाल ये भी दसो कि भाई ये चीज़ किस कमै इस्तेमाल हो रही है वो चीज़ है जी
तकी हूँ थोड़ा जहा दूर दसना है तुसा कि यह चीज़ ही है, तो हूँ तुस अंदाज़ा लाई गिनो कि एक क्या चीज़ है। हाँ जी दुआ दे रहा, बारिश लगी हुई है, ये भी जाता है बारिश ही है, बारिश की आज दुआ देना भी गया वा। और जी है भी सारे खूबसूरत कार माशाल्लाह जी। बाकी नाल ही ग्रां और बारिश नहीं गल है जी, बारिश तकरीबन बहुत ज़्यादा लगे भाई बहुत ज़्यादा हूँ अजय भी समान तो 2-4 रात भी काफ़ी बारिश हुई और कुछ दिन पहले भी बारिश ठीक ठाक हुई और गलती भी है और हवा काफ़ी तेज़ चलती भी है और बाई साइड में तक जी नहीं रही पिया हुआ हाँ जी पेड़ो पड़ावो चाचो बुजुर्गो तो पिछला क्लिप तक उसे लो उस एक चीज़ भी दसी सी है कि भाई वो चीज़ कैब है और फिर आखिर चैलेंज है और तो कमेंट से लाजमी पाना वो चीज़ कैब है। और अज वह जी त्रीया दिन बारिश का मौसम अज भी है तो की मजीद अगर दस रहे हैं 2 दिन बारिश रही है त्रीया दिन है, त्रीया दिन भी बारिश का चार टाइम है कि बारिश उसी है। और इस तो अलावा जेरे कश्मीर के अपने इलाके में पहाड़ी इलाके खास करी काफ़ी सारे इलाके जेह्ड़े उन्होंने जी अपना बर्फबारी का कम जो शुरू है, बर्फबारी डेली भी है। और अगर आइस प्रबंधक की कोई जानना तो इसका भी आखसा कि कमेंट लाजमी देते हो, ये खास करी फोटा शेयर दे पे बड़ा चाचा बुजुर्ग इस बंदे की जान नहीं हो सन, अगर जानते हो तो कमेंट लाजमी दसे। और जी मौसम में अपडेट तकरीबन सवाल पर चार है अज दुआ त्रिया आया अजय भी है कि बारिश होती है और अगर उम्मीद भी है कि बारिश होती तो सवाल पर चार तकरीबन। हाँ जी इस टाइम पहुँचिए किया जमान चौक जी अजीज़ मैरिज आल सारे जानने हो सो इसकी। और आई साइड पे जी खूबसूरत कार और इस गैल है और ये रोड जेरी जी है डडियाल बाजार की तरफ यानी आई सकते हैं डडियाल सिटी भी आ जाना। और आई साइड पर जी खूबसूरत कार माशाल्लाह जी बाकी वो पर डडियाल व्यू पॉइंट कोई बंदे बैठे हुए तकी कर उसको सामने। और ये भाई ये महल्ला खूबसूरत है जमान चौक भी बाकी खूबसूरत कार ही
और ये वीडियो स्टार्ट की सी तकरीबन घरों और पहुंची है जमान चौकने एरिए विच और इस तो पिछला तुसां खूबसूरत क्लिप तक उसी है। हाँ जी भैनों भरावो चाचो बुजुर्गो ऐसी सारी अज की वीडियो जिस भी की मौसम ने अपडेट दी है और इस अलावा जमान चौक ना खूबसूरत व्यू भी दसिया जमान चौक या ग्राम है और इस वीडियो लिंक अगर पीछे लाजमी शेयर करे। अपना बहुत सारा ख्याल रखे जो इजाज़त मिलने नवी और खूबसूरत वीडियो अल्लाह सोने वाला है।